आपका सवाल है, मुंबई में भारी बारिश के कारण आईएमडी ने कौन सा अलर्ट जारी किया है? आपका ऑप्शन है ए रेड अलर्ट, बी येलो अलर्ट, सी ऑरेंज अलर्ट, डी ग्रीन अलर्ट। अगर आप एक सच्चे देशभक्त हैं तो तिरंगे के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी ऑरेंज अलर्ट।